चीज पिल्लो पराठा। सीतापुर नाम के गांव में रामनाथ नाम का व्यक्ति अपनी पत्नी अनुसुया के साथ मिलकर शादियों में बावर्ची का काम करता था। उसके सारे व्यंजनों में पिल्लो चीज स्पेशल बहुत मशहूर था। एक दिन रामनाथ का दोस्त रामनाथ से, और कैसे हो रामनाथ, तुमने अपनी बेटी की शादी बड़ी धूमधाम से की और बेटे को खूब अच्छी तरह पढ़ाया भी, अब तुम आराम कर सकते हो। और कितने दिन तुम यूं बावर्ची का काम करके मेहनत करोगे? तब रामनाथ, अरे यार, बेटे की नौकरी तो लग जाने दो, तब मैं आराम करने के बारे में सोचता हूँ। अब पता नहीं भगवान ने हमारी किस्मत में क्या लिखा है। उसके अगले ही दिन नींद में ही रामनाथ का देहांत हो गया। तब परिवार चलाने की जिम्मेदारी उसके बेटे अजय पर पड़ी। अजय ने बहुत कोशिश की, लेकिन उसे कोई भी ठीक से नौकरी नहीं लगी। एक दिन अजय की दीदी लता उसके घर आई और अजय से, भैया, और कितने दिन तुम यूँ नौकरी के चक्कर में पड़े रहोगे? तुम पर माँ की जिम्मेदारी है। मैं सोच रही थी कि माँ को मैं अपने साथ ले चलूंगी, लेकिन तुम तो जानते ही हो, माँ की और मेरी सास की बिल्कुल नहीं बनती, और हमारे पास कोई संपत्ति भी नहीं है। एक काम क्यों नहीं करते भैया, तुम पिताजी की तरह बावर्ची क्यों नहीं बन जाते? तब उनकी माँ अनुसुया, ये बहुत मुश्किल है बेटा। जो पिताजी के साथ काम करते थे वे दूसरी जगह नौकरी ढूंढकर चले गए। अब इसे तो सिर्फ पिल्लो चीज पराठा बनाना आता है और मुझ में अब बाकी पकवान बनाने की ताकत नहीं है। अब सब ऊपर वाले की दया है, जो होगा देखा जाएगा। ऐसा कहा दुखी होकर। ये बात सुनकर अजय के दिमाग में एक आइडिया आया। उसने अगले ही दिन अपनी बाइक को बेचा और जो पैसे मिले उससे उसने एक ठेला खरीदा और बीच बाजार में ले जाकर पिल्लो चीज पराठा बनाकर उस ठेले में बेचने लगा। जो लोग उस रास्ते से गुजरते थे उन्हें अजय के बनाए हुए पिल्लो चीज पराठा की खुशबू खूब भाने लगी। इस तरह पहले ही दिन से अजय के बनाए हुए पिल्लो चीज पराठा खाने के लिए लोगों की लाइन लगने लगी। भीड़ में एक औरत, बेटा, तुम्हारे ये पिल्लो चीज पराठे बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत लाजवाब है। 5 साल पहले मेरे भाई की बेटी की शादी में रामनाथ ने एकदम ऐसा ही पिल्लो चीज पराठा बनाया था। आज तक वो स्वाद मेरी जुबान पर है। मैंने बहुत कोशिश की, ऑनलाइन पर भी और दूसरे रेस्टोरेंट पर भी, लेकिन ऐसा पिल्लो चीज पराठा मुझे कहीं नहीं मिला। तब अजय ने गर्व के साथ कहा, वो राम